देखो मैं सिगरेट नहीं पीता और जेब में लाइटर जरूर रखता हूं, धमाका करने के लिए। गाइस वेलकम बैक। एंड आज की वीडियो में हम देखेंगे एक ऐसा कोइन, जैसे कि आपको पहले ही बताया था, ये मेरा फेवरेट कोइन है एंड ज़बरदस्त यहाँ पे आपको प्रॉफिट दे सकता है। उससे पहले देखेंगे थोड़ा सा मार्केट का एंड बिटकॉइन इथेरियम जो डोमिनेंस देखेंगे, चार्ट देखेंगे उसका। बिटकॉइन का जो प्राइस है $43,34 के आसपास है, $37 के आसपास है। इथेरियम का जो प्राइस है $3,000 के आसपास है फिलहाल। दोनों में जो अच्छी खासी इंक्रीमेंट है, 3-4% की दोनों में इंक्रीमेंट है। और जो मार्केट है पूरी अच्छी तरह ग्रीन हुई पड़ी है एंड यही अच्छी खासे प्राइस में हुई पड़ी है एंड सभी के सभी कोइन जो है प्रॉफिट में है। एंड चलते सीधा डोमिनेंस पर। डोमिनेंस की मैं बात करूँ, बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है बढ़ चुकी है, 43 के पास हो चुकी है। इथेरियम की जो डोमिनेंस है 18% हो चुकी है एंड मार्केट जो वॉल्यूम है यहाँ पे 1.91 ट्रिलियन का हो चुका है। 1.71 जो है इंक्रीज इन अ डे में हुआ है। तो बिटकॉइन के चार्ट पे चलते हैं। बिटकॉइन के चार्ट पे हम देख सकते हैं एक अच्छा खासा जंप आज आया था एंड यहाँ पे उसने इस कोइन ने कि मान लीजिए बिटकॉइन ने यहाँ पे अपना थोड़ा सा यहाँ पे ऑल हाई लगाया थोड़ा पिछले दिनों के मुकाबले $43,819 के आसपास एंड पिछले जो रिजेक्शन है उसके आसपास ही इसको रिजेक्शन मिला एंड इस रिजेक्शन के आप देख सकते हैं 44,000 के आसपास जाके तो थोड़ा बैक बाउंस हो गया, इसको यहाँ से रिजेक्शन मिल चुका है, जो कि आपको एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस के आसपास पहुँच गया। इस रेजिस्टेंस के आसपास पहुँचना इसके लिए बहुत ही बड़ी बात थी, बट फिर भी ये पहुँच गया। अभी फिलहाल के लिए इसका गोल्डन जोन है एंड यहाँ पे आप गोल्डन जोन, मैंने जोन जो है गोल्डन जोन इसलिए कहा है क्योंकि 43,000 से और $45,000 के बीच अच्छा खासा ये गोल्डन जोन है। और यहाँ पे ये रेड जोन मैंने बनाया है, जो कि आपको ये जो रेड आपको दिखाई देगा खुद ही। और यहाँ पे मैंने सुपर स्पोर्ट जोन बनाई है, जो कि ये मेजर स्पोर्ट जोन है। और यहाँ पे अच्छा खासा जो है रेजिस्टेंस है 45,000 का, जिसको तोड़ने के लिए ये बहुत ही कोशिश कर रहा है एंड डे बाई डे थोड़े से इंक्रीमेंट आते रहते हैं एंड इसके लिए अच्छा खासा संघर्ष भी किया जा रहा है। चलते सीधा एवीएक्स कोइन पे। एवीएक्स का जो प्राइस है फिलहाल के लिए $65 है। इसकी रैंक भी आपको पता ही होगी। खुद एक कॉन्ट्रैक्ट पे काम करता है, सबसे बड़ी बात है खुद एक कॉन्ट्रैक्ट पे काम करता है, किसी का सहारा नहीं लेता एंड यही है इस कोइन में सबसे बड़ी खासियत। चलते सीधा चार्ट पे। चार्ट पे आप देख सकते हैं इस कोइन के चार्ट पे आप फिलहाल का प्राइस जो है $65 के आसपास चल रहा है एंड जो वहाँ से डिक्रीमेंट आ ही रहा है। जैसे कि मैंने चार्ट में दिखाया गया आपको, चार्ट में आपको ऐसा जोन दिखाया है जिस यहाँ से आपको प्रॉफिट एंड लॉस का यहाँ पे अच्छा खासा आपको पता ही लग रहा होगा। अगर ऊपर की तरफ गया तो ये प्रॉफिट हो सकता है आपके लिए। अगर आप फ्यूचर में ट्रेड करते हैं तो आप जिस साइड भी मार्केट जाए उस साइड ही प्रॉफिट कमा सकते हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ रेजिस्टेंस बनाए हैं, कुछ सुपर स्पोर्ट जोन बनाए हैं, मेजर स्पोर्ट जोन बनाए हैं, कुछ माइनर स्पोर्ट जोन बनाए हैं, कुछ माइनर रेजिस्टेंस बनाई है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस कैंडल ने कम से कम ये मान लीजिए 30% का प्रॉफिट दिया है एक ही दिन में एंड इस कैंडल ने जो है यहाँ से नीचे तक जो ये 5 कैंडल बनी है रेड वाली, यहाँ पे इन्होंने अच्छा खासा जो लॉस डिक्रीज़ हुआ था नीचे तक एंड दोबारा जो है आपको खुद देख सकते हैं यहाँ पे फिलहाल अच्छा खासा जो है यहाँ पे लॉस भी इस कैंडल ने दे दिया था एंड यहाँ पे जो ग्रीन वाले कैंडल ने 30% का प्रॉफिट यहाँ पे आपको दे ही दिया था। सबसे बड़ी वो बात कहूँगा इस कोइन में, ऐसा कोइन है कि उस टाइम $15 के आसपास, उस टाइम मैंने आप इस कोइन के बारे में बता दिया था। चलते हैं सीधा अपने जो इसकी न्यूज़ है वो है कोइनबेस प्रो पे लिस्टिंग। एवलांच की जो है कोइनबेस प्रो पे लिस्टिंग होने वाली है एंड यहाँ पे आज से ही सितंबर 30 से ही यहाँ पे सुबह 9 बजे से यहाँ पे आप ट्रेड करना चालू कर सकते हैं एंड वहाँ पे अमाउंट ट्रांसफर करके एवलांच या एवीएक्स में लगा सकते हैं। जैसे कि आपको खुद पता होगा मार्केट का जो हाल है फिलहाल अच्छी खासी मार्केट हो चुकी है। यहाँ पे 91 ट्रिलियन की मार्केट हो चुकी है। यही कोइन है, मतलब आज का ज़बरदस्त कोइन है एंड ये हमारे लिए बेस्ट रहेगा कि कोइन में इसमें आप इन्वेस्ट करें, क्योंकि इस कोइन में ऐसा कोइन है कि आपको कभी धोखा नहीं देगा एंड पूरी मार्केट है ग्रीन हुई पड़ी है फिलहाल के लिए। मार्केट में इतना अच्छा खासा जो है मार्केट वॉल्यूम है कि ये मार्केट किसी भी साइड जा सकती है एंड यहाँ पे वेल्थ जो है ऊपर नीचे करने की कोशिश करता है। बट आजकल जो है अच्छी खासी न्यूज़ ये आ रही है, बुरी न्यूज़ नहीं आ रही। जब भी डिप में जाता है मार्केट एंड बिटकॉइन जब भी जो है एल सल्वाडोर में यहाँ पे बॉय कर लेते हैं 50, 100, 150 वहाँ पे जितने उनको मौका मिला है डिप में उन्हें छोड़ा नहीं है एंड यहाँ पे इथेरियम भी $3,000 के आसपास डॉलर के आसपास जो है यहाँ पे आ चुका है एंड कोइन भी बड़ा ज़बरदस्त कर रहा है, एवलांच भी। एंड यहाँ पे स्पोर्ट जोन आप देख सकते हैं, मैंने आप दिखा ही रहा हूँ मैं आपको। जो ये स्पोर्ट जोन है माइनर स्पोर्ट जोन है ये हमारी, और इससे जो नीचे वाली स्पोर्ट जोन है ये है मेजर स्पोर्ट जोन एंड यहाँ पे यही कहूँगा कि कोइन ज़बरदस्त है, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर ये आपको कोइंस एंड मार्केट जो है पसंद आए तो मेरे मुताबिक तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए क्रिप्टो इंसान। हैव अ नाइस डे।